बेंगलोर में मां के हाथों से रोज खाना खाने एक कबूतर आता है। मां उसे बड़े प्यार से बूतर कहती है। और दो दिन पहले एक दोस्त एक भाई ने फरमाइश की कि परिंदों के तुतलाने पे कुछ लिखो। अब दोनों कड़ियां कुछ जुड़ती सी दिखी तो ये नज़म बूतर। गूंगी खामोशी को तोड़ती, अजान के खत्म होते, परिंदा जो आता है शीशे से रोज टकराता है। मां की रोटी के टुकड़े चोंच में छुपाता है, परिंदा जो कबूतर है रोज आता है। टकटकी लगाए इसे देखता हूं, मेरी तोतली जुबां में ये कबूतर बूतर कहलाता है। तंगों यानी पतंगों, तंगों में अटक के पेच लगाता है, कभी तप्पल से मार ताता है बूतर जो रोज खाने आता है। आंसुओं को हथेली से मसलता हूं, बहती नाक को सड़क के अंदर करता हूं, तोरे कैनवस पे एक तेड़ तीन तहाड़ तोटा सा तूरज और तिड़की पे बूतर दोस्तों के साथ उतारता हूं। बूतर तेज है, थोड़ा सीधा भी, वो तिड़की वो जंगले के सरिये सा मजबूत रिश्ता बुनता है। फिर एक दिन तिड़की के उस तरफ सूरज कंधों पे सर झुकाए, कुकर की सीटियों के बीच शीशे पे चोंच की दस्तक, बहुत तेज फड़फड़ाते पंख, नीचे देखा तो पतली सी सफेद भूरी बिल्ली, चालाक आंखों से थमने का मशवरा और जहन में जश्न का इंतजार, ललचाती जीव मूछों को देती ताव। तिड़की के इस तरफ बूतर सांस लेता इंतजार करता, पट्टी बंधी उंगलियों में चुटकनी अटकने लगी, जल्दबाजी में डर से आंख हाथ और जहन की कश्मकश। तिड़की कोल दूसरे हाथ से कांच का पानी से भरा ग्लास दे मारा बिल्ली पे, बिखरे टुकड़ों में बिछी शतरंज के पासे पलटे, बिल्ली भागी बूतर जम गया थम गया। बूढ़े हाथों ने उठाया जैसे उठाता है कोई रुई, रखा ऊपर टूटे रोशनदान में कुछ तिनकों के निस्फ दायरे में, पलकों से पानी बरसाते तिनकों का घोंसला बनाते, एक उड़ान में बूतरी को बुलाया नए मकान में। नीचे उसी खिड़की पे रोज बदलते कोने पे कभी रोटी कभी इडली कभी चावल तो कभी दाने, जश्न के लम्हों में अर्ज और तकरार के तागों में गुटरगूं गुटरगूं की नई किलकारियां, हसीं छोटे चेहरे मखमली पंख छोटी सी चोच, और पहली उड़ान में नीचे खिड़की पे तलाशते अपने हिस्से के टुकड़े, शीशे पे देते दस्तक और करते ऐलान, बच्चे बच्चे परिंदे होने लगे, ये परिंदे भी तुतलाने लगे, परिंदे ये भी तुतलाने लगे। शुक्रिया।